आयुर्वेद अपनाएं और शरीर को बीमारियों से बचाएं। साधारण भाषा में कहें तो जीवन को ठीक प्रकार से जीने का विज्ञान ही आयुर्वेद है। कोरोना काल के बाद भारत में सूखी खांसी और अस्थमा जैसी बीमारियां बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। आयुर्वेद में इन समस्याओं से छुटकारा पाने की एक औषध है जिसका नाम है लवंगादी वटी। इस चमत्कारी औषध के और भी अनेकों गुण हैं। लवंगादी वटी न केवल सूखी खांसी अपितु साइनसाइटिस, अस्थमा, कफ, ब्रोंकाइटिस में भी सर्वश्रेष्ठ लाभकारी वटी है। लवंगादी वटी का उपयोग सर दर्द, सीने में दर्द और मुंह के छालों में भी किया जाता है।